Hello, welcome back to the channel. I hope you all are doing absolutely fine. So आज का जो वीडियो है वो आपको डीजल इंजन क्यों नॉइज क्रिएट करता है इसके बारे में. ओके तो सबसे पहले जो डीजल इंजन और पेट्रोल इंजन में जो फर्क होता है, सबसे पहला फर्क आता है वो कंप्रेशन रेशियो का आता है. कंप्रेशन रेशियो क्या होता है? कंप्रेशन क्या होता है मतलब जो एयर जो सिलेंडर के अंदर जो सक किया जाता है उसको कंप्रेस किया जाता है. ओके कंप्रेस करके उसको फिर बाद में इग्नाइट किया जाता है. तो पेट्रोल और डीजल में ये कहानी दोनों की डिफरेंट है. पहली जो डीजल के बारे में बताता हूँ. डीजल में क्या होता है कि जो एयर जो होता है वो सक करके वो कंप्रेस किया जाता है. अब कंप्रेस कितना किया जाता है डीजल इंजन में 14:1 मतलब 14 पार्ट ऑफ एयर के जो 14 पार्ट होते होंगे एयर के वो कंप्रेस करके एक सिंगल पार्ट बनाया जाता है. लेकिन पेट्रोल इंजन में डिफरेंट होता है. पेट्रोल इंजन में 10:1 का रेशियो होता है. जो 10 पार्ट ऑफ एयर का होता है वो कंप्रेस करके 1 बनाया जाता है. ओके तो कंप्रेशन रेशियो के वजह से वो नॉइज ज्यादा क्रिएट करता है. तो इसमें होता क्या है सबसे पहले जो पेट्रोल इंजन होता है उसके अंदर एयर के साथ साथ फ्यूल पहले ही मिक्स किया जाता है. एयर और फ्यूल दोनों को साथ में मिक्स किया जाता है कार्बोरेटर में. उसके बाद उसको कंप्रेस किया जाता है. कंप्रेस करने से क्या होता है उसका कंप्रेशन रेशियो लो हो जाता है. उसके बाद स्पार्क प्लग होता है पेट्रोल इंजन में. पेट्रोल इंजन के बारे में बता रहा हूँ. पेट्रोल इंजन में स्पार्क प्लग होता है. पेट्रोल इंजन में जो स्पार्क प्लग होता है उससे इग्नाइट किया जाता है. तो उससे क्या होता है एक यूनिफॉर्म इग्निशन होता है. मैं आपको इमेजेस भी बता दूंगा इसके साथ साथ. तो एक यूनिफॉर्म इग्निशन होता है, एक स्मूथ इग्निशन होता है, एक प्रॉपर. जैसे कि ये मान लो कि इस तरह का कुछ सिलेंडर है. ओके इसके अंदर फ्यूल और एयर का मिक्सचर डाला गया है. कंप्रेशन के बाद में पिस्टन है ऐसे ऊपर आ रहा है. बीच में स्पार्क प्लग होता है, बीच में इग्नाइट होता है. तो उससे क्या होता है इधर से इग्निशन स्टार्ट होता है और वो स्मूथली पूरे सिलेंडर का जो बचा हुआ एरिया है पिस्टन के बाद वहां पे इग्नाइट होता है. इग्नाइट होने से क्या होता है वो पिस्टन को पुश बैक करता है और पुश बैक से हमारा गाड़ी जो क्रैंकशाफ्ट के थ्रू अपने व्हील से कनेक्टेड होते हैं वो मूवमेंट में आते हैं. अब ये तो कहानी होगी किसकी पेट्रोल इंजन की. डीजल इंजन में क्या होता है डीजल इंजन में सबसे पहले तो मैं बता दिया कंप्रेशन रेशियो के वजह से उसमें आवाज ज्यादा होती है और पेट्रोल में इंजन में कम होती है. अब इसके अलावा नॉन यूनिफॉर्म इग्निशन डीजल इंजन में यूनिफॉर्म तरीके से इग्निशन नहीं होता है. सेम मान लो कि ये आपका एक तरह का पिस्टन सिलेंडर हो गया. सिलेंडर के अंदर पिस्टन हो गया. उसके अंदर फ्यूल पहले स्प्रे नहीं होता है, उसमें कंप्रेस किया जाता है एयर को. एयर कंप्रेस होती है 14:1 के पार्ट में एयर कंप्रेस होती है. एयर का टेम्परेचर लगभग 700 से 800 डिग्री तक पहुंच जाता है. ये टेम्परेचर इनाफ है डीजल को इग्नाइट करने के लिए. तो इस टेम्परेचर पे क्या होता है जब कंप्रेशन हो जाता है 14:1 के टाइम पे पिस्टन पूरा कंप्रेस कर देता है उसके बाद में उसके स्प्रे किया जाता है डीजल. अब डीजल का वो ऑलरेडी बर्निंग पॉइंट है कि उस टाइम पे जब एयर कंप्रेस हो गया है 700-800 डिग्री का जो सेल्सियस का टेम्परेचर है उस टाइम पे ऑलरेडी क्या होता है डीजल इग्नाइट हो जाता है. डीजल इग्नाइट होने के बाद क्या होता है एक्सप्लोड होता है. एक्सप्लोड होके वही सेम कहानी पिस्टन क्रैंकशाफ्ट से कनेक्टेड है, वो व्हील से कनेक्टेड है और हमारा गाड़ी मोशन में आता है. लेकिन इसमें क्या डिफरेंस है नॉन यूनिफॉर्म. जैसे ये अपना सिलेंडर है. अभी मेरे पास तरीका नहीं है, मैं इमेजेस में बता दूंगा आपको. ऐसा सिलेंडर है. सिलेंडर के यहाँ पे मान लीजिए 700 डिग्री है, यहाँ पे मान लीजिए 750, यहाँ पे शायद ऊपर 800 डिग्री है सिलेंडर के उसी कंपार्टमेंट में. अब फ्यूल तो स्प्रे कर दिया है यूनिफॉर्म तरीके से सब जगह से. लेकिन जहाँ पे 800 डिग्री का है एक लेफ्ट साइड में मान लीजिए वहां पे सबसे पहले इग्नाइट होएगा. वहां पे इग्नाइट होगा, फिर यहाँ पे इग्नाइट होगा, फिर यहाँ पे इग्नाइट. जैसे पटाखे नहीं बजते वो लाल रंग का छोटे छोटे पटाखे जाते हैं एक साथ लड़ी लगा दो कहते धड़म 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 नॉन यूनिफॉर्म तरीके से फट रहा है. उसी तरह से डीजल इंजन के अंदर जो सिलेंडर होता है उसमें नॉन यूनिफॉर्म तरीके से इग्निशन होता है. तो उसका मेन जो कारण है सबसे पहला तो कंप्रेशन रेशियो, दूसरा कारण है नॉन यूनिफॉर्म इग्निशन. इसके वजह से वो आवाज ज्यादा करता है. अब ये डीजल इंजन में क्या होता है डीजल इंजन में पावर आउटपुट ज्यादा आती है. तो उसके जो सिलेंडर का जो मेटल कास्टिंग होता है वो भी बहुत हैवी होता है कंपेयर टू पेट्रोल के. इसके वजह से क्या होता है डीजल इंजन की गाड़ियां महंगी आती है. ठीक है तो उसमें पावर आउटपुट ज्यादा है, उसमें आपको फ्यूल इकोनॉमी ज्यादा है. इस अभी ये उल्टा हो जाएगा, इसमें पेट्रोल में पावर आउटपुट कम है और कॉस्टली नहीं रहती कंपेयर टू डीजल इंजन से. लेकिन पेट्रोल इंजन में पेट्रोल क्लीनली कंप्लीटली बर्न होता है, डीजल में ऐसा नहीं होता.
ठीक है। इसके लिए गवर्नमेंट ने अभी डीजल इंजन के ऊपर काफी पाबंदी लगाई है और उसमें एमिशन लेवल ज्यादा होता है, पोल्यूटेंट्स ज्यादा रिलीज होते हैं। ओके, BS6 के बाद थोड़ा तो रिलीफ आया है, लेकिन फिर भी अभी भी डीजल इंजन ऑन द वर्ज है टू गेट एक्सटेंट, खत्म होने के वर्ज पे। ओके, तो इसलिए डीजल इंजन कहाँ पे जो था, जहाँ पे ज्यादा पावर की जरूरत है, मैंने बोला पावर आउटपुट ज्यादा होता है, ज्यादा पावर की कहाँ जरूरत आती है, जैसे कि बस हो गया, ट्रक्स हो गया, हैवी ड्यूटी व्हीकल्स में। और पेट्रोल इंजन कहाँ पे यूज होंगे, जहाँ पे हमें इतनी पावर की जरूरत नहीं है, जैसे कि हमारे व्हीकल्स हो गए, ओके, कार्स हो गए और बाइक्स हो गए, ठीक है, इनमें पेट्रोल इंजन यूज होता है क्योंकि बॉडी इतनी हैवी नहीं होती है, ठीक है। लेकिन क्योंकि नथिंग इज लेस, हमें और चाहिए, ज्यादा चाहिए, ठीक है। तो हम ज्यादा के चक्कर में क्या होता है, गाड़ी में भी डीजल इंजन डाल दी है और हम लोग यूज कर रहे हैं फिलहाल के लिए, लेकिन अभी ये कहानी खत्म होने वाली है। डीजल इंजन ऑन द वर्ज ऑफ गेटिंग एक्सटेंड और पूरा फ्यूचर का जमाना आ गया। इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आ रही है, टाटा की नेक्सॉन आ गई है, महिंद्रा की KUV ऑलरेडी है, टाटा की टिगोर भी है। ओके, और ऐसा सुनने में आया है कि XUV 300 भी आ रही है, ओके, फ्रॉम होनगोन मार्केट महिंद्रा की तरफ से। ओके, तो ये सब इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स है, होपफुली हमारे फ्यूचर्स को और अच्छा कर पाएंगे। ओके, तो मेरे ख्याल से जितना मुझे इन्फॉर्मेशन पता था कि क्यों डीजल इंजन ज्यादा आवाज करते हैं, मैंने आपको कंप्लीटली बता दिया है। इनकेस अगर मैं कुछ पॉइंट रह गया है या मिस आउट कर दिया या मैं अपने व्यूअर्स को नहीं बताया, प्लीज कमेंट सेक्शन में मुझे बता दीजिएगा ताकि मैं अपने व्यूअर्स के साथ शेयर करूँ नेक्स्ट वीडियो पे। ओके, मैंने कल एक वीडियो रिलीज किया है, वो याजू पार्क का है, याजू पार्क मुंबई का है। आई होप आप लोग ने देखा होगा, नहीं देखा हो तो प्लीज मैं कमेंट सेक्शन में आपका डिस्क्रिप्शन में मैं पूरा लिंक डाल दूंगा, आप प्लीज देखिएगा। आई होप आपको वो इंटरेस्टिंग लगेगा और अच्छा लगेगा। अगर ये वीडियो थोड़ी बड़ी हो गई हो तो माफी चाहता हूँ, थोड़े डिटेल में एक्सप्लेन करने में थोड़ी बड़ी हो ही जाती है। ओके, आई होप आपको वीडियो अच्छी लगेगी, अगर अच्छी लगी तो प्लीज लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। आपका एक सब्सक्रिप्शन और आप मेरे लिए 1000 वोट ऑफ वोल्टेज मोटिवेशन के लिए होता है। 1000 मोटिवेशन, मुझे 1000 वोल्ट ऑफ मोटिवेशन मिलता है मुझे एक सब्सक्रिप्शन। तो प्लीज मेरे वीडियो को सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। एंड थैंक यू फॉर स्टेइंग टिल द एंड ऑफ द वीडियो। थैंक यू, हैव अ नाइस डे, जय हिंद, बाय।